Hello dear friends, I Dr. Shamsher Singh welcome you all on my YouTube channel Pharma Learning. So today I will discuss with you one of the most important experiments that is performed in pharmacology, most preferably during the B form, during the M form and during the research studies. So the instrument which is used for the experimental purpose in the pharmacology laboratory is the Rota-rod apparatus. So as you know that, dear friends, it is a Rota-rod. So it means there is a something rotation of rod. So I will tell you that why we prefer the Rota-rod experiment. Kyun? Kyunki B form mein bhi ye use hota hai, M form mein bhi use hota hai during the experiment. Aur jitne bhi log न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर पे काम करते हैं, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर मीन लाइक पार्किंसन डिजीज. तो दोस्तों पार्किंसन डिजीज में क्या होता है, आपको पता है, ड्यू टू डेफिशिएंसी ऑफ डोपामिन आवर मूवमेंट ऑफ द लिम्स, आवर ग्रिप स्ट्रेंथ एंड आवर मसल एक्टिविटी इज रिड्यूस्ड. सो लेट्स आई विल डिस्कस विद यू व्हाट इज रोटारोड. सो इट इज वन ऑफ द मेथड, एक्सपेरिमेंटल मेथड which is preferred for assessing the balance. It means it will help to check the balance. So jo balance hota hai, it is altered, abnormal ho jata hai in case of Parkinson or in case of motor disorders. Dusra kya rehta hai, in the grip strength. To grip strength dosto hota hai aapka ye power, grip ka power. Aise hi animal ka kya hota hai, grip strength kam ho jata hai. So it mean there are the things which you will see preclinically and correlate clinically. तो ऐसे हमारा भी grip होता है, ऐसे animal का भी फोर पाव का जो front वाले पाव होते हैं उसका grip होता है. Second is muscle coordination. So muscle coordination mean there will be a abnormal activity of the muscle, there will be abnormal motor coordination. So what it mean? It mean that muscle coordination is low or it is reduced during the Parkinson or whenever we want to check the activity of some drug. So I will tell you one thing that why we use Rota-rod. Firstly, if you are having experiment that you want to check the muscle relaxant property of diazepam, so we give it as a dose of 4 mg per kg intraperitoneally to rats. So this particular apparatus is useful for both rat as well as mice. Only the size of apparatus and size of rod can vary. वो थोड़ा सा change हो सकता है. Remaining this apparatus is useful for the both. तो आप इस पे देख रहे हैं, it is a rod and it rotate. That means it is called as a Rota-rod. So in this first part of the video, I will discuss with you that what is the principle of this experiment, how it work, what is the procedure. And what is the observation? आप क्या इससे calculate करेंगे? And in the same second part of the video, I will discuss with you whenever I will discuss on the particular instrument. Second part में मैं आपके साथ instrument के साथ ये आपको बताऊंगा कि ये कैसे चलता है, कैसे working करता है और कैसे इसको आपको animal को उसके ऊपर you will place the animal. So that mean this is consisted of a circular rotating rod. तो दोस्तों आप ये rod देख रहे हैं, this is a circular rod. ये rotate करता है. So it mean अगर ये rotate करता है, you will place the animal here. Suppose ये आपका rod है जो rotate कर रहा है instrument के अंदर. तो this is the compartments, three compartment, four or five, so that you will place a one animal over here and second animal over here, third animal over here. So it mean you can do experiment at a three animal at a time. So it mean this instrument is useful whenever you want to check either muscle relaxant property of diazepam, jahan agar aap kahin पार्किंसन पे काम कर रहे हैं, रिसर्च पे काम कर रहे हैं और रिसर्च में आपको मोटर कोऑर्डिनेशन को चेक करना है. तो सपोज आपने कोई भी पार्किंसन का मॉडल यूज किया है, जैसे MPTP इंड्यूस पार्किंसन डिजीज, 6-OHDA 6-हाइड्रोक्सीडोपामिन इंड्यूस पार्किंसन डिजीज और रोटेनोन इंड्यूस पार्किंसन डिजीज, LPS मॉडल ऑफ पार्किंसन डिजीज, पैराक्विट मॉडल ऑफ पार्किंसन. तो दोस्तों दीज ऑल आर द टॉक्सिन्स.
इससे आपने क्या किया, अपने रिसर्च स्टडी में ड्यूरिंग द एम फॉर्म पीएचडी और एनी अदर स्टडी आपने एनिमल को क्या किया, यू इंड्यूस द डिजीज, आपने एनिमल को मॉडल बना दिया एज एनिमल विल बिकम ए पार्किंसन मॉडल। सो दूसरा इसमें दोस्तों व्हाट इज द प्रिंसिपल, इट वर्क ऑन द प्रिंसिपल दैट द टाइम टेकन बाय द एनिमल टू फॉल फ्रॉम द रोटेटिंग रोड इज टेकन एज ए इंडेक्स ऑफ मसल रिलैक्सेशन। तो हाउ मच टाइम द एनिमल विल बी स्टेबल हेयर ऑन दिस रोड एंड वेन एवर इट फॉल डाउन सो देयर इज ए सेंसर विच विल कट डाउन, वो बंद हो जाते हैं और यहाँ पे आपके पास एक रीडिंग आ जाता है कि फॉर दिस नंबर ऑफ सेकेंड्स एनिमल वाज रिटेन ऑन द रोटा रोड। सो दोस्तों मैं एक चीज़ आपको इसमें ये बता देता हूँ कि ये पर्टिकुलर जो ऑपरेटर्स हैं इट इज़ यूजफुल इन केस ऑफ मसल कोऑर्डिनेशन, इन केस ऑफ बैलेंस, टू चेक द ग्रिप स्ट्रेंथ। सो आई विल डिस्कस विद यू व्हाट इज द प्रोसीजर। तो आप प्रोसीजर में क्या करेंगे, यू विल सेलेक्ट एनी ऑफ द एनिमल, सपोज आपने रैट ले लिया, रैट विद ए बॉडी वेट ऑफ 180 टू 230 ग्राम, जहाँ आपने माइस ले लिया 30 टू 35 ग्राम और 25 टू 30 ग्राम, जितना भी आपके माइस का या रैट का बॉडी वेट था। सो फर्स्टली यू विल सेलेक्ट योर एनिमल स्पीसीज, देन आप उसका क्या करें, यू विल डू इट्स बॉडी वेट, आप उसका बॉडी वेट करें। व्हाई बॉडी वेट इज रिक्वायर्ड, बिकॉज यू विल गिव द ड्रग 4 mg पर kg। तो अगर आपको बॉडी वेट नहीं पता होगा तो देन यू कैनॉट कैलकुलेट द ड्रग। द थर्ड थिंग, यू विल प्लेस योर एनिमल ऑन द रॉड्स। आप पहले क्या करें, वेन एवर यू वॉन्ट टू टेक द फाइनल रीडिंग, जब उसका फाइनल रीडिंग लेना चाहते हैं उससे पहले आप 2-3 दिन या 2-3 टाइम उसको ट्रेनिंग जरूर दें, बिकॉज अगर कोई भी नॉर्मल एनिमल आप लेके आते हो सपोज हेयर, तो वो कभी भी वो एनिमल आपका क्या करेगा, फर्स्ट टाइम पे वो चलता नहीं है। तो आपको क्या करना होगा, यू विल कीप द एनिमल बाय टेल, आप उसको टेल से पकड़ें और पकड़ने के बाद रॉड पे उसको प्रैक्टिस करवाएं, सो दैट यू विल गिव द ट्रेनिंग। तो वेन एवर द एनिमल विल बी ट्रेंड देन यू विल प्लेस इट फॉर द फाइनल रीडिंग, उसको वहाँ पे रख दें और देखें कि फॉर हाउ लॉन्ग आपका एनिमल जो है जो ऐसे रोटेटिंग रॉड है उसके ऊपर कितनी देर के लिए वो स्टे करता है। तो द टोटल कट ऑफ टाइम इज 180 सेकेंड, इसका मतलब द मैक्सिमम टाइम इज 3 मिनट। अगर आपका एनिमल 3 मिनट से ज़्यादा टाइम ले रहा है, इट मीन इट इज़ गोइंग आउट, उसका जो ट्रायल है उसका ट्रायल टाइम आउट है, आप उसका मैक्सिमम जो टाइम लें वो कितना लें, दैट विल बी इन बिटवीन 180 सेकेंड। तो उसका आप अच्छी तरह रीडिंग ले लें। आपको रिपीट कर देता हूँ, आप एनिमल सेलेक्ट करें आइदर रैट और माइस, उसका बॉडी वेट लें, देन यू गिव द ट्रेनिंग टू द एनिमल, ड्यूरिंग द फाइनल रीडिंग यू विल सी एंड प्लेस द एनिमल ऑन द रोटेटिंग रॉड एंड चेक द टाइम ऑफ फॉल, लेटेंसी ऑफ फॉल, तो कितने टाइम के बाद गिरता है उसको आप देख लें। तो कट ऑफ टाइम जो आपका रहेगा दैट इज 3 मिनट और 180 सेकेंड्स। नाउ जब उसको आप एनिमल को रखते हैं तो दोस्तों दो चीज़ें आ जाती हैं, मैं आपको प्रोसीजर में थोड़ा सा क्लियर कर दूँ हाउ यू विल डू योर एक्सपेरिमेंट। तो इसमें दो चीज़ें हैं, इफ़ यू वॉन्ट टू चेक द मसल रिलैक्सेंट प्रॉपर्टी ऑफ डाइजीपाम, तो आपको क्या करना पड़ेगा, यू विल डिवाइड द एनिमल इंटू 2 ग्रुप। मान लीजिए 3 रैट आपके एक ग्रुप में है, 3 रैट आपके एक में है, दीज आर कंट्रोल एंड दीज आर डाइजीपाम ट्रीटेड। सो कंट्रोल जो है उसको आप क्या करेंगे, यू विल नॉट गिव एनीथिंग, यू कैन गिव इंट्रापेरिटोनियल इंजेक्शन ऑफ इक्वल वॉल्यूम ऑफ नॉर्मल सलाइन, आप उसको नॉर्मल सलाइन का इंजेक्शन दे सकते हैं। देन यू विल कीप द एनिमल ऑन द रोटा रोड 1 by 1, तो आपके पास कुछ रीडिंग आ जाएगा। ऐसे आप क्या करें, यू विल गिव द डाइजीपाम टू द एनिमल, आफ्टर गिविंग द डाइजीपाम आफ्टर 15 मिनट यू विल टेक द रीडिंग, आप उसकी रीडिंग लें और आपके पास यहाँ भी 3 एनिमल हैं, आपके पास यहाँ भी उसका कोई फॉल ऑफ टाइम लेटेंसी टाइम आपके पास आ जाएगा। सो कहने का मतलब है वी वांट टू कंपेयर हेयर 2 ग्रुप्स, बट इन केस ऑफ रिसर्च इट इज़ डिफरेंट, आई विल टेल यू, आई हैव पुट 1 table सो दैट यू पीपल कैन अंडरस्टैंड। सो उसमें आप क्या करें, इन दिस पर्टिकुलर अपरेटस, दिस इज़ द अपरेटस, यू कैन सी दिस इज़ ए 5, यू कैन से हैविंग ए कंपार्टमेंट। तो आई विल टेल यू दिस इज द माउस विच इज प्लेस्ड ऑन द रॉड, दिस इज ए ड्रीविंग बेल्ट, जो बेल्ट इसको चलाती है, दिस इज ए रॉड,
दिस इज ए स्पेसर डिस्क, यहाँ पे एक स्पेसर डिस्क होता है. दिस इज ए वेरिएबल स्पीड शिफ्ट, यहाँ पे आपका क्या रहता है वेरिएबल, सो दैट आई विल टेल यू इन द सेकेंड पार्ट हाउ यू कैन मेंटेन द स्पीड, बिकॉज द स्पीड यू विल कीप फॉर दिस अपरेटस इज 25 रेवोल्यूशन पर मिनट. आपको इसको 25 रेवोल्यूशन पर मिनट पे चलाना है. और कितनी देर के लिए एनिमल को प्लेस करना है, फॉर द 3 मिनट. अगर एनिमल उससे पहले गिर जाए तो देर इज ए नो प्रॉब्लम, यू विल टेक यूर रीडिंग एज रिक्वायर्ड. तो आप उसको वहाँ पे चेक करें कि एनिमल कितने टाइम पे गिरता है. सपोज दिस एनिमल वाज फॉल डाउन एंड रीडिंग हेयर इट इज शोइंग 37, इट मीन इट इज द टोटल नंबर ऑफ सेकेंड विच द एनिमल रिटेन्ड ओवर द रॉड साइड. तो ये रॉड से 30 सेकेंड के बाद ये गिर गया, तो आप इस रीडिंग को नोट कर लें अपनी कॉपी पे. सो दिस इज द लेटेंसी फॉल ऑफ टाइम मीटर, दिस इज द फॉल ऑफ सेंसर, एंड दिस इज द रोटेटिंग रॉड एडजस्टमेंट. तो दोस्तों दिस इज द अपरेटस, आपको अपरेटस को स्विच ऑन करना है. स्विच ऑन करने के बाद आपको एनिमल को यहाँ पे प्लेस करना है. प्लेस करने के बाद आपको देखना है कितने टाइम में एनिमल नीचे गिरता है, सो यू विल नोट डाउन दैट टाइम. सो दिस इज द ऑब्जर्वेशन यू विल गेट. यू विल कीप योर टेबल लाइक दिस. दिस इज द सीरियल नंबर, दिस इज द बॉडी वेट, दिस इज द ड्रग डोज, दिस इज द फॉल ऑफ टाइम, एंड दिस इज द परसेंटेज फॉल ऑफ टाइम. तो दोस्तों मैंने यहाँ पे 4 एनिमल ले लिए, आप कोई भी ले सकते हैं, आइदर रैट और माइस. देन आई हैव टेकन द बॉडी वेट. जो माइस थे तो बॉडी वेट इनका ग्राम में आया 25 ग्राम, 30 ग्राम, 35 और 32 ग्राम. आप देखिए मैंने इसका टोटल ड्रग कैलकुलेट किया. सो सपोज आई विल टेल यू वन थिंग दैट वी वांट टू गिव ए 4 mg पर kg ऑफ ड्रग. हम एक एनिमल को इतनी देना चाहते हैं, मीन 4 mg टू 1000 ग्राम एनिमल. तो हमें हमारे माइस का वेट है 25 ग्राम. तो दोस्तों ये देख लें, अगर आपको 100 ग्राम को देना होगा तो आपका आ जाएगा 0.4 mg. तो 25 के लिए 1/4 में आपने डिवाइड कर दिया, इट इज 0.1 mg. तो ऐसे आप अपनी डोज को कैलकुलेट करें, सो दैट जब आपने डोज कैलकुलेट किया कि 4 mg पर kg था, 4 mg पर 1000 ग्राम था, फिर आपका 0.4 mg आ गया पर 100 ग्राम, फिर आपका माइस 25 ग्राम का है, तो आपने क्या किया 0.1 ग्राम उसको दे दिया एज पर द बॉडी वेट. ऐसे ही आप 30 ग्राम के लिए करें, ऐसे 35, 32 के लिए. अब दोस्तों आपके पास कैलकुलेट, आपको क्या करना है, फॉल ऑफ टाइम, कि कब वो रॉड से नीचे गिरता है. अब देखें फॉल ऑफ टाइम, नॉर्मल जो एनिमल था, ये जो ग्रुप मैंने आपको बताया नॉर्मल ग्रुप, इसमें आपका आया 66 सेकेंड, 63 सेकेंड, 68, 64. बट जिसको मैंने डाइजीपाम दिया, दैट मीन डाइजीपाम मसल रिलैक्सेंट, और उसमें कितना आ गया 11, 9, 13, 7. देन यू कैलकुलेट द परसेंटेज डिक्रीज इन द फॉल ऑफ टाइम. तो परसेंटेज के लिए आप क्या करेंगे दोस्तों, फॉर द परसेंटेज आई हैव पुट वन फार्मूला इन द टेबल. आप उस फार्मूला को यूज़ करें एंड यू कैन ईजिली कैलकुलेट योर परसेंटेज फॉल ऑफ टाइम. तो फॉर्मूला क्या है, ए माइनस बी ओवर ए मल्टीप्लाई बाय 100. सो आपका ए है नॉर्मल, जो नॉर्मल एनिमल का उसका आ गया 66, माइनस बी 11 डिवाइडेड बाय ए मल्टीप्लाई बाय 100, यू विल गेट 83.33%. तो इसका जो रिटेंशन टाइम आया दोस्तों, इट वाज 83.33% आ गया. ऐसे ही आप रिमेनिंग रेट का कैलकुलेट करें. व्हेन एवर यू कैलकुलेट यू विल राइट हेयर रिजल्ट. आप रिजल्ट में क्या लिखेंगे कि जब मैंने डाइजीपम दिया तो डाइजीपम रिड्यूस द टाइम स्पेंट वर्सेस द नॉर्मल रैट्स. तो डाइजीपम ड्यू टू इट्स मसल रिलैक्सेंट प्रॉपर्टी रिड्यूस द टाइम स्पेंट ऑन द रोटारोड. तो ये आपका एक्सपेरिमेंट रहता है फॉर द बी फॉर्म एज वेल एज फॉर द एम फॉर्म. यू कैन डू योर एक्सपेरिमेंट लाइक दिस. नो फॉर द रिसर्च पर्पज वट यू विल डू. तो आपके रिसर्च पर्पज के लिए दोस्तों ये टेबल रहता है. इट इज़ द नॉर्मल ग्रुप, इट इज नॉर्म सीरियल नंबर, नंबर ऑफ ग्रुप्स, नंबर ऑफ इंटरवेंशंस बोल दें आप इसको, ड्रग डोज, फॉल ऑफ टाइम एंड स्टैटिस्टिकल टेस्ट. तो दोस्तों इसमें हम क्या करते हैं, मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ क्लियरली, कि सपोज आपने क्या किया, एक रैट को MPTP दे दिया, दैट वाज द टॉक्सिन. तो आपने क्या किया, रोटारोड परफॉर्म किया ऑन द फर्स्ट डे, 7 डे, 14 डे, 28 डे, या जितने भी टाइम का आपका प्रोटोकॉल है. तो इसमें दोस्तों क्या रहता है कि आपको अगर 28 दिन का प्रोटोकॉल है
तो आपने रोटारोड को कितनी बार परफॉर्म किया, फर्स्ट वीक पे, सेकंड वीक पे, इनिशिएशन ऑफ सेकंड वीक, सेवंथ डे पे, 14 डेज पे एंड 28 डे पे। अब आपके पास यहाँ चार रीडिंग आ जाएंगी। किसकी आएंगी चार रीडिंग? नॉर्मल ग्रुप की भी चार रीडिंग आ जाएंगी। मान लो आपने नॉर्मल ग्रुप में कितने एनिमल ले लिए, देर वाज ए एन इज इक्वल टू 6। सो एन इज इक्वल टू 6 दोस्तों, ये मतलब होता है कि व्हाट इज द मिनिमम एनिमल यू हैव टेकन पर ग्रुप ऑफ योर स्टडी। आपने डिजीज में भी कितने ले लिए, एन इज इक्वल टू 6। तो दोस्तों आई एम गिविंग एग्जाम्पल टू यू, ये आप अपनी स्टडी के अकॉर्डिंग कैलकुलेट करें कि आपको एन इज इक्वल टू 7 चाहिए, 8 चाहिए, 12 चाहिए, जितने भी चाहिए, यू कैन कैलकुलेट अकॉर्डिंग टू योर स्टडी। ऐसे मैंने पर से ग्रुप ले लिया। तो दोस्तों पर से दो टाइप का होता है। एक पर से होता है जिसमें कि आपने इंट्रानाइग्रल ब्रेन के अंदर चूहे के क्या दिया, MPTP। तो ये तो ग्रुप है आपका डिजीज कंट्रोल। बट अगर आप यहाँ पे MPTP नहीं देते, ओनली यू विल डू द सर्जरी, आप बस सर्जरी ही करते हैं, सो दोस्तों उस केस में आपका वो परसे ग्रुप आ जाता है। दूसरा कहाँ परसे आ जाता है, वेन एवर यू विल सी कि आपने क्या किया, यू हैव टेकन ए वन ड्रग हेयर। सपोज आप क्या करना चाहते थे, यू वॉन्ट टू चेक द इफेक्ट ऑफ एनी ड्रग एंड्रोग्राफोलाइट ऑन द न्यूरोप्रोटेक्टिव एक्टिविटी। तो आपने यहाँ पे ट्रीटमेंट ले लिया एंड्रोग्राफोलाइट 50 mg। तो अब ये एंड्रोग्राफोलाइट किसके साथ है, MPTP मॉडल के साथ। बट ऐसा भी हो सकता है कि आपका ड्रग का एडवर्स इफेक्ट हो कोई, जब उसका सेपरेट कोई इफेक्ट आ जाए, तो आप क्या करते हो, एंड्रोग्राफोलाइट 50 mg पर से ग्रुप ले लेते हो, जिसमें MPTP आप लोग नहीं देते। सो दोस्तों दो टाइप के परसे होते हैं। सपोज इसमें भी आपके 6-6 एनिमल थे, एन इज इक्वल टू 6। एंड लास्ट था आपका स्टैंडर्ड, जो लिवोडोपा स्टैंडर्ड ड्रग है फॉर दी पार्किंसन डिजीज। तो दोस्तों ऐसे आप क्या करेंगे, ड्रग का डोज कैलकुलेट करेंगे, जितना MPTP देना है आपको, जितना ट्रीटमेंट देना है, और ऐसे आपका फॉल ऑफ टाइम आ जाएगा फॉर द फर्स्ट 7, 14 एंड 28 डे पे। ऐसे आप फिर क्या करोगे, यू विल फाइंड स्पेसिफिक स्टैटिस्टिकल टेस्ट। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों, फॉर दिस यू विल डू द स्टैटिस्टिकल टेस्ट, आप स्टैट लगाएंगे। तो मैं आपको थोड़ा सा इसमें बता देता हूँ। सपोज कि इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, यू विल सेलेक्ट टू वे अनोवा। व्हाई? बिकॉज योर इंटरवल्स आर एट द डिफरेंट डेज। आपने फर्स्ट डे, 7 डे, 14 डे, 28 डे पे डाटा लिया है। सो दैट मीन इफ वी डू एनीथिंग ऑन द सेम डे एंड आवर इंटरवेंशंस आर नॉट डिफरेंट, वी कैन अप्लाई अनदर टेस्ट। तो आपने सपोज इसमें टू वे अनोवा लगा दिया एंड बाय यूजिंग सम स्पेसिफिक सॉफ्टवेयर लाइक ग्राफ पैड, प्रिज्म और लाइक SPSS, आपने क्या किया, इसको स्टैटिस्टिकली देखा कि व्हाट वाज द डिफरेंस बिटवीन नॉर्मल एंड डिजीज एंड व्हाट वाज द डिफरेंस बिटवीन ट्रीटमेंट एंड डिजीज एंड ट्रीटमेंट एंड स्टैंडर्ड ग्रुप। तो दोस्तों ये जो आपका ऑब्जर्वेशन टेबल रहता है, दिस इज फॉर द रिसर्च पर्पज। तो आज मैं आपको इसके बारे में ये बता दूं कि व्हाट आर द अदर लिमिटेशंस। तो अदर लिमिटेशन दोस्तों क्या रहती हैं, वेन एवर यू सेलेक्ट द एनिमल फॉर दिस पर्पस, यू विल चेक इट शुड नॉट बी प्रेग्नेंट। पहली चीज तो रोटा रोड के लिए आप कभी भी प्रेग्नेंट एनिमल को सिलेक्ट ना करें। अगर आप प्रेग्नेंट ले लें तो देर विल बी ए मिस हैपनिंग। क्या हो सकता है, आइदर जो पप्स हैं और द फीटस जो बच्चे हैं उसके, दे कैन बी डेड, क्योंकि आपने फीमेल रैट को रोटा रोड पे चढ़ा दिया और उसके जो बच्चे थे उसके पेट में, दे वर किल्ड ऑटोमेटिकली बिकॉज यू आर डूइंग एक्सपेरिमेंट जहाँ आपने कोई टॉक्सिन दे दिया। दूसरा किस टाइप के एनिमल ला रहे हैं, विच इज़ टू ओबीज। तो दोस्तों जो बहुत मोटे एनिमल होते हैं, ओबीज एनिमल, दैट शुड नॉट बी सिलेक्टेड फॉर द रोटा रोड पर्पज। सो दैट्स वाई दोस्तों मैंने आपसे ये डिस्कस किया है कि रोटा रोड का क्या प्रिंसिपल है, व्हाट इज द प्रोसीजर, व्हाट आर द ऑब्जर्वेशन, हाउ इट कैन बी यूजफुल फॉर योर बी फॉर्म लेवल, एम फॉर्म लेवल, एज वेल एज योर PhD लेवल इन ए रिसर्च। आप इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और आने वाली वीडियो जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, व्हाट आर द अदर प्रैक्टिकल्स, उसको भी जरूर देखें।